एक किसान और मेहनती मुर्गा रहता था। दोनों ने मिलकर घर बनाने का फैसला किया। मुर्गा दूर दूर से पानी लाता और किसान ईंटें जोड़ता जाता। दिन रात की मेहनत से धीरे धीरे एक छोटा सा घर तैयार हो गया। किसान खुश होकर घर के अंदर आराम करने लगा। अचानक आसमान में काले बादल छा गए। तेज बिजली गिरी सीधे घर के ऊपर। घर जल गया और किसान उस हादसे में मर गया। मुर्गा बाहर बैठा रोने लगा और बोला, लेकिन किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।